नमस्कार दोस्तों, ये है सर दर्द, जुकाम और बुखार में यूज होने वाली सिंगल टैबलेट। यानी कि अगर आपको सर दर्द हो रहा हो, साथ में बुखार हो और उसके साथ अगर जुकाम भी हो रहा हो, तो आपको अलग-अलग मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप एक सिंगल टैबलेट ले सकते हैं जो मार्केट में आपको डी कोल्ड प्लस नाम से मिल जाएगी। इसके अलावा आप अन्य मेडिसिन भी ले सकते हैं जैसे कि चेस्ट एंड कोल्ड, सिनारेस्ट। तो इसमें जो साल्ट कंपोज़िशन है वो है एसिक्लोफेनाक, यानी जिसका यूज़ दर्द में किया जाता है। पैरासिटामोल जो बुखार को कम करती है। फिनाइलफेरिन, सिट्राज़िन ये जुकाम में यूज होती हैं। बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको ₹5 ₹6 पर टैबलेट आपको मिल जाएगा।